सऊदी अरबिया ने पीर के रोज यमन में पिछले छः साल से चल रहे जंगी तनाज़े को रोकने के लिए सियासी हल का मसौदा पेश किया है जिसका यमन की आलमी तस्लीम शुदा हुकूमत ने इस्कबाल किया और होती बाग़ियों से हथियार तर्क करके बातचीत के लिए आने को कहा इस मसौदे में सना हवाई अड्डे को वापस से शुरू करने बंदरगाह से खाने पीने के सामान तेल और दीगर बरामदाद वरामदाद की बहाली यमन मरकजी बैंक में टैक्स और मालगुजारी को जमा करना और अवहदा सलामती काउंसिल रेजोलूशन दो दो एक छः के तहत मुकम्मल जंग बंदी का ऐलान शामिल है सऊदी अरबिया ने यमनी हुकूमत और हूथियों से इस मसौदे को तस्लीम करने की मांग किया और कहा कि ये यमनी आवाम के लिए बेहतर होगा जो लंबे वक्त से इस तनाजे का शिकार है और मुख्तलिफ मशक्क़तों में मुबतला है यह उनके बेहतर जिंदगी के हक के लिए अज़ीम कदम होगा इसके साथ आलमी कारोबार और कौमी और कवती जरूरियात के लिए भी मुफीद होगा इस मसौदे में यमन और अरब खत्ते में ईरान की हर किस्म की मुदाखलत को रोकने को भी कहा गया है जो हूथियो को दीगर हथियार